أن تدخلني ربي الجنة هذا أقصى ما أتمنى أن تدخلني ربي الجنة هذا أقصى ما أتمنى وتهبني الدرجات العليا يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تمام تعریف اللہ کے لیے ہے ہم اس کی تعریف کرتے ہیں اور اسے معافی اور مدد طلب کرتے ہیں ہم پناہ مانگتے ہیں اللہ عزوجل کی خود کی برائیوں سے اور تمام برے کاموں سے جسے بھی اللہ کی ہدایت ملے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا اور جسے اللہ نے گمراہ کیا اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا ہم گواہی دیتے ہیں کہ عبادت کا حقدار صرف اللہ ہے اور اس کا کوئی شریک نہیں اور ہم گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور رسول ہے اللہ اپنی سلامتی بھیجے اپنے آخری نبی پر ان کے اہل و عیال پر ان کے صحابہ پر آمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جو بھی حق میں آپ لوگوں کے سامنے پیش کروں وہ اللہ کی طرف سے اگر اسے کوئی غلطی یا کوتاہی ہو جائے تو میری طرف سے اور شیطان کی طرف سے میں ام سمیہ طالب قرآن کی گریجویٹ ہوں میں آپ لوگوں کا اس دور قرآن میں تہ دل سے استقبال کرتی ہوں آج انشاءاللہ ہم لوگ 15th جز کریں گے سب سے پہلے شروع ہوتا ہے اس میں ہے سورۃ البنی اسرائیل بنی اسرائیل کا دوسرا نام سورۃ الاسراء بھی ہے کیونکہ اس سورت میں اسراء کا واقعے کا ذکر ہے اسی وجہ سے اس کا نام سورۃ الاسراء بھی آیا ہے اور اسراء جو ہے سنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جس کا مسجد حرام سے لے کے مسجد الاقصی تک کا جو سفر تھا اسے اسراء کہا جاتا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مسجد الاقصی سے لے کے آسمانوں کا سفر جو ہے اس کو معراج کہا جاتا ہے یہ مکی سورت ہے ٹھیک ہے شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان بار بار رحم کرنے والا ہے پاک ہے وہ ذات جو لے گئے اپنے بندے کو رات کے وقت مسجد حرام سے مسجد الاقصی کی طرف وہ جو برکت دی ہم نے اس کے آس پاس اور تاکہ ہم دکھائے اس کو اپنے نشانیوں میں سے بے شک وہی سننے والا دیکھنے والا ہے اس آیت میں اللہ سبحانہ وتعالی اپنے بندے کہہ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ رہے ہیں اور مسجد اقصی جیروسلم میں ہے مسجد اقصی میں نماز پڑھنے کا اجر 500 ٹائمز ہے مسجد اقصی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام انبیاء کی امامت کی تھی جس سے کہ ثابت ہوتا ہے کہ فائنل شریعت اب کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہو رہے گی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسراء اور معراج کا سفر جو تھا وہ صرف روحانی نہیں تھا لوگ کہتے ہیں کہ وہ انہوں نے خواب نہیں دیکھا لیکن بلکہ آپ کا سفر جسمانی اور روحانی دونوں تھا اور اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ برکت دی ہم نے اس زمین پہ بل تو وہاں پر بہت سارے انبیاء آئے ہیں اور وہاں کا موسم وغیرہ بھی بہت خوشگوار ہے یہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب اور بنایا اس کو ہدایت کا ذریعہ بنی اسرائیل کے لیے کہ نہ تم بناؤ میرے سوا کوئی سرساز اولا جن کو سوار کیا ہم نے نوح علیہ السلام کے ساتھ بے شک وہ تھے بندے بہت شکر گزار سبحان اللہ دیکھیے نوح علیہ السلام کو شکر گزار بندے کہتے ہیں ہم بھی نوح علیہ السلام کی اولادوں میں سے تو ہے تو ہمیں بھی کیا ہونا چاہیے ہمیں بھی شکر گزار ہونا چاہیے اور نوح علیہ السلام کو آدم ثانی کہا جاتا ہے کیونکہ نوح علیہ السلام کے بعد جو نسل چلی نا پورے نوح علیہ السلام کی اولاد میں سے ہی چلی اور اطلاع دی ہم نے بنی اسرائیل کو کتاب میں البتہ تم ضرور فساد کرو زمین میں دو بار اور البتہ تم ضرور چڑھو گے بلندی بڑی پھر جب آ گیا وعدہ ان دونوں میں سے پہلا تو بھیجا ہم نے تم پر بندے کو اپنے قوت والے سخت وہ گھس گیا گھروں کے اندر اور تھا وہ بڑا وہ وعدہ طے شدہ اس آیت میں اللہ سبحانہ وتعالی جس کتاب کی بات یہاں پر ہو رہی ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے لکھا کہ وہ بنی اسرائیل زمین میں دوبارہ فساد کریں گے تو اللہ تعالیٰ کا یہ ہے کہ مطلب اللہ تعالیٰ دیکھے جب انہوں نے ان کو بلندی دی ان کو پھر اس کے بعد انہوں نے فساد کیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو دیکھیے عذاب کی شکل میں دیکھیے عذاب دیکھے اللہ تعالیٰ کا کسی بھی شکل میں ہو سکتا تھا یا تو نیچرل کلامٹیز سے بھی ہو سکتا ہے یا پھر اللہ تعالیٰ ہے نا ہمیں کسی زوردار قوت سے نہ ہمیں پٹوا سکتا ہے انسانوں کے تھرو بھی پٹوا سکتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا اس زمانے میں بیبلون امپائر تھا بخت نظر تو وہ کیا کرا معلوم ان لوگوں کے پاس بنی اسرائیل کے اوپر اس نے حملہ کیا اور ان لوگوں نے کیا کیا تھا ان لوگوں نے ان کے اوپر کیوں اللہ تعالیٰ نے کیا کیونکہ یہ لوگ نبیوں کا قتل کیا تھا لوگوں پر ظلم کر رہے تھے اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر یہ عذاب کے طور پر کیا
फिर लौटाया हमने तुम्हारे लिए एक मरतब वापसी उन पर और मदद की, हमने तुम्हारे साथ मालों के और बेटों के और बढ़ाया हमने तुमको अस्कर जट्ठे वाले। लेकिन इसका मतलब ये कि अल्लाह ताला ने फिर इनको और एक चांस दिया कि वो लोग सुधर जाए। अगर भला अच्छा किया तुमने तो अच्छा किया अपने नफ्सों के लिए, और अगर किया बुरा किया तुमने तो उसी के लिए। फिर जब आ गया वादा दूसरा ताकि वो बिगाड़ दे तुम्हारे चेहरों को और ताकि वो दाखिल हो जाए मस्जिद में जैसा कि वो दाखिल हो गए थे पहली मरतबा, और ताकि वो तबाह कर दे, इस बार तो वो गालिब आ गया तबाह करना। ताला ने उनको दूसरा चांस दिया तो फिर भी क्या किया वो लोगों ने, फिर से फसाद किया, तो अल्लाह ताला ने फिर से उनके ऊपर क्या किया कि टीटर्स उनके ऊपर टीटर्स को मुसलत कर दिया। तो टीटर्स जिस तरह से बेबीलोन एम्पायर मुख्त नजर घुसा था उसी तरह से टीटर्स ने उनके ऊपर हमला कर दिया, तो उनका करके क्या कर दिया उनको बर्बाद कर दिया। ठीक है, और ये जो सेकंड अजाब आया उनका कबा ईसा अलैहिस्सलाम के 70 इयर्स के बाद आया। उम्मीद है कि रब तुम्हारा के रहम करे तुम पर, और लौटोगे तुम तो लौटेंगे हम भी। इसका मतलब ये है कि अगर आप बाज नहीं होगे तो अल्लाह ताला भी क्या करेगा आप पर, फिर कर आप पर अजाब देगा। और बनाया हमने जहन्नम को काफिरों के लिए कैद खाना। बेशक ये कुरान वो रहनुमाई करता है उस चीज के लिए जो ज्यादा दुरुस्त है और खुशखबरी देता है मोमिनों को, और वो लोग जो करते हैं अच्छे अमल उनके लिए अजर बड़ा, और बेशक वो लोग जो ईमान नहीं लाते आखिरत पर तैयार किया हमने उनके लिए अजाब दर्दनाक। और मांगता है दुआ इंसान शर के लिए दुआ अपनी भलाई की तरह, और है इंसान बड़ा जल्दबाज। देखिए इंसान की कैफियत बदल, इंसान है ना शर की दुआ करता है। जैसे कई बार लोग है ना ये कहने लगते हैं मुझे मौत क्यों नहीं आती, या अब खरीद क्या अपने लिए या दूसरों के लिए ना, इस तरह से बुरी दुआएं करने लगते हैं। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि इंसान है ना बड़ा जल्दबाज है, जल्दबाजी में क्या करता है वो ऐसे कामें करता है। और बना लिया हमने रात को और दिन को दो निशानियां, तो मिटा दी हमने निशानी रात, और बनाया हमने निशानी को दिन की देखने वालों के लिए, और ताकि तुम तराज को यहाँ पे दिन के में अल्लाह ताला कहकर फजल करने के लिए तुम ये बनाया है, ताकि तुम जान लो गिनती सालों की और हिसाब किताब, और हर चीज को खोल खोल कर बयान करना। और हर एक इंसान लटका दिया हमने उसकी शुगुन उसकी गर्दन में, और हम निकालेंगे उसके लिए कयामत के दिन एक किताब, वो पड़ेगा उसको और नष्ट किया हुआ। यहाँ पे किस किताब की बता रही है, ये नामा अमाल की बात की जा रही है। कुफारे मक्का क्या करते, परिंदों से वगैरह शुगुन ये वगैरह लेते थे। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह ताला ने तुम्हारा शुगुन तुम्हारे गर्दनों में रख दिया, पढ़ो अपनी किताब को काफी है तेरे नफ्स के साथ, ए तेरे खिलाफ हिसाब लेने वाली। ये क्या करेंगे इसमें हर चीज हमारी हर चीज लिखी होगी, तो ये हमारे अगेंस्ट गवाही की तरफ हो जाएगा। जिसने हिदायत पाई तो बेशक वो हिदायत पाता है अपने नफ्स के लिए, और जो भटक गया तो बेशक वो भटकता है उसी पर, और ना वो बोझ उठाएगा बोझ दूसरे का, और नहीं है मजाब देने वाले यहाँ तक कि हम भेजे रसूलों को। यहाँ पे अल्लाह ताला का ये बता देते हैं कि अल्लाह ताला ना जब तक किसी की पकड़ है, जब तक कि उनमें है ना कोई रसूल उनका मैसेज करने वाले, उनके इस्लाह का सामान जब तक नहीं आता मतलब तब तक अल्लाह ताला उनकी पकड़ नहीं करते। और जब इरादा करते हैं हम कि हमें हलाक कर दे किसी बस्ती को, तो हम हुक्म देते हैं उसके खुशकाल तबके को कि वो नाफरमानी करते हैं उसमें, तो सच हो जाती है उस पर बात, तो तबाह कर देता है उसको तबाह करना। मतलब ये है कि जब भी देखिए किसी भी बस्ती का किसका खात्मा होता है सबसे पहले क्या होते हैं जो एलीट होते हैं ना वो लोग क्या करने लगते हैं, वो नाफरमानी वगैरह करने लगते हैं। और कितने ही अलग कर दिया हमने बस्तियों में से नूह अलैहिस्सलाम के बाद, और काफी है तेरे रब 7 गुनाहों के अपने बंदों के खबर रखने वाला देखने वाला। जो कोई है इरादा रखता है जल्दी मिलने वाली चीज का, जल्दी मिलने वाली चीज यानी इससे मतलब है दुनिया का, जल्दी दे देते हैं हम उसको, और जिसको हम चाहते हैं वास्ते उसके जैसे हम चाहते हैं। फिर कर दिया हमने उसके लिए जहन्नम को काटेगा उस पर मुलामजदा का मतलब जो भी खाली दुनिया मांगता है तो अल्लाह क्या करते हैं जिसके लिए चाहते हैं, ऐसा नहीं कि जो मांगता है उनको देते हैं, जिसके लिए चाहते हैं अल्लाह ताला दुनिया जो मांगता है उनको दुनिया दे देते हैं। फिर क्या कहो कयामत के दिन क्या होगा वो मलामत करेगा। और जो कोई इरादा करता है आखिरत का और कोशिश करेगा उसके लिए कोशिश उसकी और वो मोमिन है तो यही वो लोग है, कोशिश उनकी काबिले कदर है। तो अल्लाह ताला ये कह रहे देखिए जो दो आखिरत के लिए कोशिश करता है सिर्फ ये नहीं है कि मतलब और मोमिन और वो मोमिन हो, दो क्राइटेरिया बताया है कि वो मोमिन भी हो और कोशिश भी हो। ये नहीं है कि सिर्फ मोमिन बनकर ही है, वो मोमिन के साथ साथ उसको आखिरत के लिए कोशिश भी करना, आखिरत के लिए कोशिश करेगा तो अल्लाह ताला क्या करते हैं उसकी कोशिश को कबूल करते हैं। हर एक को हम मदद देते हैं इन लोगों को भी और उन लोगों को भी तेरे रब की बख्शिश में से, और नहीं है तेरी रब की बख्शिश रद्द की जाने वाली। देखो किस तरह फजीलत दी हमने उनमें से बास के ऊपर बास के, और बोला था आखिरत ज्यादा बड़ी है दर्जात के एतबार से और ज्यादा बड़ी है फजीलत में। यहाँ इस आयत से देखिए अल्लाह ताला ने कुछ यहाँ पर अहकाम आ रहे हैं। अल्लाह ताला कह रहे हैं ना तुम बनाओ अल्लाह के साथ कोई इला दूसरा जो तो तुम बैठे रह जाओगे मुलामा जुदा,
और हुक्म दिया तेरे रब ने कि तुम इबादत करो, ना तुम इबादत मांगकर उससे तो सीखो और साथ वालिदैन के एहसान करो, और वो पहुंचे तेरे पास बुढ़ापे को, उनमें से इससे एक या दोनों तो ना तुम कहो उनको उफ, और ना तुम कहो डांटो उनको, और कहो उन दोनों के साथ बात इज्जत वाली। देखिए अल्लाह ताला पहले उसमें कह रहे हैं कि अल्लाह ताला के साथ शिर्क ना करे, फिर उसके बाद कह रहे हैं कि वालिदैन के साथ एहसान करे, और ये कह रहे हैं कि वालिदैन को उफ तक ना करे, अगर वो दो बूढ़े हो जाए, ये दोनों हो जाए तो उनको क्या करे, उनको उफ तक ना करे। उफ क्या है, एक कलिमा एक कराहियत है, तो ऐसी तक ना करे, और उनके लिए क्या है, उनके हमेशा बात करो तो इज्जत वाली करो, और झुकाओ उन दोनों के लिए बाजू आजिज़ी से, रहमत से, शफ़क़त से, और कहो ऐ मेरे रब रहम कर दोनों पर जैसा कि परवरिश की मेरी जब मैं छोटा था। ये बहुत प्यारी दुआ है अपने जो माँ बाप के लिए करना चाहिए, रब रब्बिर हममा कमा रब्बा यानी सगीरा, जब अल्लाह ताला हम दो अल्लाह ताला से कह रहे हैं कि अल्लाह ताला रहम कर उन दोनों पर जैसा कि उन्होंने मेरी परवरिश की जब मैं छोटा था। रब तुम्हारा जानता है साथ उसके जो तुम्हारे नफ्स में, अगर तुम हो अच्छे तो बेशक वो है रुजू करने वालों के लिए बख्शिश फरमाने वाला, कि और दो रिश्तेदारों को हक उसको, और मिस्कीनों को, और मुसाफिरों को, और फजूल खर्ची ना करो, फजूल खर्ची करना बेशक फजूल खर्च करने वाला क्या है, शैतान का भाई, और है शैतान अपने रब के लिए शदीद ना शुक्रा, और अगर इराद बरतो उससे तो तलाश करने के लिए अपने रहमत की अपने रब की रहमत जिसकी तुम तवक्कु रखते हो, तो कहो उनसे बात नरमी वाली। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि क्योंकि पिछले में कहा गया था ना कि रिश्तेदारों को उनका हक दो, अगर किसी वजह से नहीं दे पाए तो अल्लाह ताला कह रहे हैं तो उनके साथ क्या करो, नरमी वाली बात करो, और ना तो रखो अपना हाथ बंधा हुआ अपनी गर्दन की तरफ, और ना तो फैला दो उसको हर तरफ फैला देना, और तो बैठे रह जाओगे मिलावा जुदा हस्ता। यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि ना कंजूस होकर रहो, ना फजूल खर्च करो, दरमियानी रवैया अख्तियार करो, बेशक तेरा फैलाता है रिस्क जिसे वो चाहता है, और जो तंग कर देता है जिसके लिए वो चाहता है, और वो अपने बंदों के साथ खबर रखने वाला देखने वाला है, और ना तुम खत्ल करो औलाद को खौफ से मुखलिसी के, और तो हम रिस्क देते हैं उनको और तुमको भी, और ना खत्ल, और खत्ल करना उनका है खता बहुत बड़ी। यहाँ पर ये देखिए औलाद की कुफारे कुफारे मका क्या करते हैं, औलादों का खत्ल करते थे, ये तो यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि औलाद को मुफलिसी के डर से मत मारो कि हम उनको नहीं पा सकते, इसलाह कर नहीं करो बोलकर बता, और ना तुम खरीद जाओ जिना की क्योंकि वो है बेहाई और कितना बुरा रास्ता है, और ना तुम खत्ल करो किसी नफ्स को वो जो हराम किया अल्लाह ने मगर उस साथ हक के, और जो खत्ल किया गया जुल्म के साथ तहकीक बनाया हमने उसके लिए उसके वली को हक मुखवत, तो ना वो ज्यादती करे खत्ल करने में। यहाँ पर ये बताया जाता है ये है कि देखिए कि अल्लाह ताला यहाँ कह रहे हैं कि जिना करना तो दूर, जिना के करीब तक मत जाओ, तो जिना के करीब जाने वाली चीजें जैसे उसकी को उसके रिलेटेड कोई चैटिंग है, गॉसिप है, इस तरह से चीजें ये कुछ भी मत करो बल्कि बड़े, और अल्लाह ने हम पर इंसान किसी भी इंसान का किसी का कत्ल करना हराम कर दिया है, अगर हो जाए तो उसके बलि के लिए कि उसकी दिया उसके लिए बदले दियत ले या ब्लड मनी ले या वो ये करे बलकर, तो अल्लाह ताला उनको वली को भी कह रहे हैं कि वो क्या करे इसमें कोई ज्यादती ना करे, और ना तुम खरीद जाओ माल की यतीम के मगर साथ उसका तरीके से जो ज्यादा अच्छा है, यहाँ तक कि वो पहुंच जाए अपनी जवानी को, और पूरा करो अहद को, और बेशक अहद है पूछा जाने वाला, और पूरा करो नाप को और तौल को साथ इन तराजू के सीधा दुरुस्त, ये बेहतर है और ज्यादा अच्छा है अंजाम के एतबार से, और ना तुम पीछे पढ़ो जो नहीं तुम नहीं तेरे लिए उसका इल्म, यानी जो तुम खुद आप नहीं करते, यहाँ पे कि जिसका आपको इल्म नहीं है विदाउट इल्म कोई बात, जिस चीज का इल्म नहीं है उसके पीछे मत पढ़ो, किसी का इससे मैं ये मतलब ये होता है किसी के अंधाधुन पैरवी ना करो, कोई मामला जिसका इल्म हमें नहीं है उसके पीछे नहीं पढ़ना चाहिए, कुरान और हदीस में जो नहीं है उसको दीन का हिस्सा मत बनाओ, और गैबी हकीकतों के बारे में फलसफे मत करो, जो मामला तुमसे ताल्लुक नहीं रखता है उसके पीछे मत पढ़ो, यहाँ पर ये बातें कहा जा रहा है, और ना तो पीछे पड़ो जो नहीं है तेरे लिए उसका इल्म, बेशक कान आंख और दिल सब है ये इसके बारे में सवाल किए जाने वाला, और ना तुम चलो जमीन में अकड़ कर क्योंकि हरगिज नहीं तुम फाड़ सकते जमीन को, और हरगिज नहीं पहुंच सकते पहाड़ों को बुलंदी में, ये सब है उसकी इसकी बुराई तेरे रब, ये सब है बुराई उस तेरे रब के नजदीक मकरूह नापसंदीदा, ये उसमें से जो वही की तेरी तरह तेरे रब ने हिकमत में से, और ना तू बना अल्लाह के साथ इला दूसरा तो तू डाल दिया जाएगा जहन्नुम में, मलामत किया हुआ रहमत से। देखिये इस से बात शुरू थी,
भी आकर शेर पे हुए कि अल्लाह के साथ किसी इलाके को मत बनो, क्या भला चुन गया तुमको तुम्हारे रब ने साथ साथ बेटों के और बना लिया फरिश्तों में से लड़कियां, यकीनन तुम अलबत्ता तुम कहते हो बात बहुत बड़ी, क्योंकि मुश्रिकी ने मक्का कहते थे कि फरिश्ते हैं ना अल्लाह ताला की बेटी है, तो अल्लाह का ना बेटा है ना बेटी है, सिर्फ ये जुल्म की बात है उसको करे, अलबत्ता तहकी फिर कर लाए हम इस कुरान में ताकि वो नसीहत पकड़े, और नहीं ये बड़ा था इसको इल्ला मगर भागने में। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए अगर होते उसके लिए कुछ इला जैसे कि वो कहते हैं तो वो तलाश करते उसकी तरफ रास्ता, अर्श वाले की तरफ रास्ता पाक है वो और बहुत बुलंद है उससे जो वो कहते हैं बुलंदी बहुत ज्यादा, इस भी कर रहे हैं उसके लिए सात आसमान और जमीन और जो कुछ इनमें है और नहीं ही कोई चीज मगर वो तस्बीह बयान कर रही है साथ उसके हमद की, लेकिन नहीं तुम समझते उसकी तस्बीह को, बेशक वो है बुद्धबाद बख्शने वाला। और तस्बीह का मतलब होता है तेजी से हरकत में रहना, ये अल्लाह ताला की पाकी बयान कर रहा मसरूफ रहना। तो ये देखिए जितने भी कायनात में सब चीज है जमीन आसमान में सब चीज अल्लाह ताला की तस्बीह में लगे हुए, वो लोग जैसे अल्लाह ताला बिजी भी है जिस अल्लाह ताला ने उनको जो ड्यूटी असाइन की है वो ड्यूटी में लगे हुए हैं हरकत में लगे हुए, और अल्लाह ताला हो सकता है कि वो लोग पाकी भी अल्लाह ताला की पाकी भी बयान करते हैं क्योंकि अल्लाह ताला हमको वो सब तस्बीह करते हैं लेकिन हमको उनकी तस्बीह समझ में नहीं आती। अगर हमको समझ में नहीं आती इसका मतलब ये नहीं कि हम उसको इग्नोर कर दें। और जब पढ़ते हो कुरान को हम डाल देते हैं तुम्हारे दरमियान और उन लोगों के दरमियान जो नहीं ईमान रखते साथ आखिरत के जो ईमान नहीं रखते आखिरत पर एक पर्दा छिपा हुआ, और डाल देते हैं हम उनके दिलों पर एक गिलाफ नहीं वो समझते उसको, और उनके कान उनके कानों पर बोझ है, और जो जिक्र होता है अपने रब का कुरान में अकेले उसी का, और वो मुंह मोड़ जाते हैं उस पर अपने पेट पीठों के नफरत करते हुए, वो हम ज्यादा जानते हैं साथ उसके जो वो सुनते हैं तेरी तरफ और जो वो तरगोशियां करते हैं। जब कहते हैं जालिम लोग कि नहीं तुम पैरवी करते मगर एक आदमी की जादू किया हुआ, देखो किस तरह उन्होंने बयान किया तेरे लिए मिसालें ताकि वो भटक गया था, तो नहीं वो इस्तेआत रखते रास्ते की, और वो कहते हैं क्या जब हम होंगे हड्डियां और रेजा रेजा, और बेशक हम अलबत्ता हम उठाए जाएंगे पैदाइश में नहीं। कुफारे मक्का को देखिए अल्लाह पर तो भरोसा था लेकिन यकीन था, लेकिन उनको क्या मर के जी उठने पर यकीन नहीं था, वो लोग कहते थे कि हम लोग जब मर जाएंगे हमारे हड्डियां हो जाएंगी तो हम कैसे उठाए जाएंगे, कह दीजिए हो जाओ पत्थर या लोहा या मखलूक उसमें से जो बड़ी समझते हो तो जो बड़ी है तुम्हारे सीनों में, तो अनखरीब वो कहेंगे कौन लौटाएगा हमको, कह दीजिए वो हस्ती जी जिसने पैदा किया तुमको पहली मरतबा, जिस तरह अल्लाह ताला ने पहली देखे कोई चीज को भी पहली बार करना डिफिकल्ट होता है उसको रिपीट करना डिफिकल्ट होता है, करे कि जिस तरह अल्लाह ताला ने तुमको पहली बार बनाया तो उसी तरह क्या करेगा तुमको मरने के बाद फिर से दोबारा उठाएगा, बस अनकरीब सर हिलाएंगे तेरी तरफ अपनी सरों को और कहेंगे कब है वो, कह दीजिए उम्मीद है कि वो है करीब, और इनका जो सर उठाना है वो कब है पूछता था, ये मजाक के तौर पर कहते हैं कि कब आने वाला है, जिस दिन वो पुकारेंगे तुमको वो तो बस तुम जवाब दोगे तुम साथ उसके हमद के, तुम समझोगे कि तुम ठहरे थे मगर थोड़ा सा, यानी खबर में इसमें जो है ना बिल्कुल थोड़ा सा ठहरे बल्कि समझेंगे, कह दीजिए मेरे बंदों को वो कहे बात जो अच्छी है, बेशक शैतान फसाद डालता है उनके दरमियान, बेशक शैतान है इंसान के लिए दुश्मन खुल्लम खुल्ला, तुम्हारा रब ज्यादा जानता है तुमको, अगर वो चाहे रहम करे तुम पर या अगर वो चाहे अजाब दे तुमको, और नहीं भेजा हमने आपको उन पर कारसाज़, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिर्फ काम है ना लोगों का मैसेज पहुंचा देना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कारसाज़ नहीं है, और तेरा रब ज्यादा जानता है साथ उसके जो आसमानों में और जमीन में, और बता तहकीक फजीलत दी हमने बास नबियों को बास पर, और दिया हमने दाऊद अलैहि सलाम को जुबूर। देखिए नबियों को भी क्या है, नबियों में भी देखिए अल्लाह ताला ने किसी को किसी पर फजीलत, जैसा कि ईसा अलैहि सलाम को बिना बाप के पैदा किया, इब्राहिम सलाम को अल्लाह ताला ने खलीलुल्लाह बनाया, मूसा अलैहि सलाम से अल्लाह ताला ने कलाम किया, सुलेमान अलैहि सलाम परिंदों से बात कर सकते थे, दाऊद अलैहि सलाम को खूबसूरत आवाज दी थी, रसूल सल्लम को मेराज और इसरा हुआ था, और यूसुफ अलैहि सलाम को क्या था दुनिया का आधा हुस्न दिया गया था, तो इस तरह से अल्लाह ताला ने बास को बास पर फजीलत दिया, और यहाँ पर कहा जाता है दाऊद अलैहि सलाम की बात हो रही है, दाऊद अलैहि सलाम को अल्लाह ताला ने जबूर दिए, कह दीजिए पुकारो उन लोगों को जो तुम गुमान करते हो उसके सिवा, पास नहीं वो मालिक हो सकते हटाने की तकलीफ को तुम हो और बदलने के, यही वो उनको पुकारते हैं वो तलाश करते हैं अपने रब की तरफ कोई जरिया कौन सा उनमें से करीब तर है, और वो उम्मीद रखते हैं उसकी रहमत की और डरते हैं उसके अजाब से, बेशक अजाब तेरे रब का है डरने के लायक, और नहीं
कोई एक बस्ती मगर हम हलाक करने वाले उसको इससे पहले कयामत के दिन के या अजाब देने वाले हैं उसको अजाब शदीद है। किताब में लिखा हुआ और नहीं रोका हमने कि भेजे हम सात निशानियों के मगर की जुटलाया उसको पहलों ने और दिया हमने समूद को ऊंटनी वाजे करने के लिए जो उन्होंने तो उन्होंने जुल्म के साथ उसके और नहीं भेजा हमने सात निशानियों के मगर डराने के लिए और जब कहा हमने कि तेरे लिए बेशक रब तेरा घेरे हुए लोगों को और नहीं बनाया हमने मंजर को। यहाँ पे मंजर से मतलब मेराज का जो वाकया है ना वो उसकी बात हो रही है वो जो दिखाया हमने मगर वो फितना लोगों के लिए और वो जो जो दरख लानत किया गया कुरान में जो दरख्त यहाँ पे जख्म के दरख्त की बात हो रही है कि जख्म का दरख्त जब ये कुफारे मक्का को ये बताया गया कि जख्म का दरख्त है ना जहन्नुम में एक दरख्त होगा जो उस जख्म का दरख्त को हंसने मजाक उड़ाने लगे कहने लगे कि जहन्नुम में कैसे दरख्त होता है वो आग में कैसे कोई झाड़ उठ सकता है इस तरह से उन लोगों के तल तल के अल्लाह तला ने ये चीजें उन लोगों के लिए क्या है फितना बना दिया था और हम डालते हैं उनको तो ना तो इजाफा करता उसको मगर सरगोशी में बड़ी और जब कहा हमने फरिश्तों को कि सजदा करो आदम को तो सजदा किया मगर इब्लीस ने मगर इब्लीस ने उसने कहा क्या मैं सजदा करूं वास्ते उसके जो पैदा किया तूने मिट्टी से और कहा देखा तूने ये है तूने इज्जत बख्शी मुझ पर अलबत्त अगर तूने मोहलत दी मुझको तरफ कयामत के दिन तक अलबत्त मैं जरूर काबू में कर लूंगा उसकी औलाद को मगर थोड़े से मना चले जा जो कोई पैरवी करेगा तेरी उनमें से तो बेशक जहन्नुम बड़ा बदला है तुम्हारा बदला पूरा पूरा और बहकाया बहका ले उसको जिसको तुम इससे तात रखते हो उनमें से अपनी आवाज के साथ। देखिए सर शैतान का वसवसा जो है ना आप शैतान क्या करता वसवसा शैतान की आवाज से मुराद है म्यूजिक गीबत फजूल गपचप वसवसा ये सब सारी क्या है शैतान की आवाज है अपने आवाज के साथ वो आज और चढ़ा ले उन पर अपने सवार और अपने फायदे और चिरिक कर ले उनको उनके मशहरी को जो उनके मालों में और उनके औलाद में और वादा कर उनसे और नहीं वादा करता शैतान मगर धोखे का बेशक मेरे बंदे नहीं तेरे लिए उन पर कोई जोर और काफी है तेरे साथ कारजार। रब तुम्हारा वो है जो चला वो जात है जो चलाता है तुम्हारे लिए कश्तियों को समंदर में और ताकि तुम तलाश करो उसके फजल और बेशक है तुम्हारे लिए रहम फरमाने वाला और जब पहुंचती है तुमको तकलीफ समंदर में तो गुम हो जाते हैं जिनको तुम पुकारते हो मगर सिवा इसी को फिर जब निजात दे देते हैं हम तुमको कुछ कश्ती की तरफ मोड़ जाते हो तो और इंसान है बड़ा नाशुक्र। अल्लाह ताला यहाँ पे ये बता रहे हैं इंसान को जब वाकई में बहुत मुश्किल आने लगती है तो वो क्या करता है जैसे समंदर का सफर में जब होते हैं जब तूफान क्या करते हैं वो मतलब जिसको वो पुकारते थे ना उनको भूलकर सिर्फ अल्लाह को एक ऊपर वाले को पुकारने लगते हैं लेकिन क्या होता है जब उससे वापस होते हैं क्या करते हैं नाशुक्री की बातें करने लगते हैं क्या बेखौफ हो गए कि वो के धसा दे तुमको खुशकी की जानिब और भेजे तुम पर पत्थरों की बारिश फिर ना तुम पाओगे उनके अपने लिए कोई कारसाज या बेखौफ हो गए कि तुम वो लौटाए तुमको उसी में या अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह ताला समंदर के फिर खुशकी में भी उनके ऊपर पकड़ कर सकता है उनके ऊपर पत्थरों की बारिश हो सकती है फिर कह रहा है कि अगर फिर वो हो सकता है कि फिर से समंदर का सफर कर सके या बेशक हो गए कि तुम वो लौटाएगा तुमको उसी में दूसरी मरतबा फिर वो भेजेगा तुम पर गरजने वाली हवाओं में से फिर गर्क कर देगा तुमको साथ उसके जो नाशुक्री थी कि तुमने फिर ना पाओगे तुम तुम्हारे लिए अपने मुकाबले में साथ उसकी कोई ताबे और अलबत्ता तहकीक इज्जत बख्शी हमने बनी आदम को और सवार किया हमने उसको खुशकी में और समंदर में और दिया हमने पाकीजा चीजों में से और फजीलत दी हमने उसको ऊपर बहुत सारी चीजों के उनमें से जो पैदा किया हमने फजीलत देना जिस दिन पुकारेंगे हम इंसान हर लोगों को साथ अपने पेशवा के तो जो कोई दिया गया किताब अपने दाहिने हाथ में तो यही लोग पढ़ेंगे अपनी किताब को और वो जुल्म ना किया जाएंगे। यहाँ पर कयामत के दिन बात की थोड़ी कयामत के दिन अल्लाह ताला हर इंसान को पुकारेंगे और उनको हर कोई क्या होगा अपने अपने इमामों के साथ अपने अपने लीडर्स के साथ आएगा और यहाँ पर लीडर से मुराद यहाँ पर दो तीन हो सकता है या तो ये लीडर्स भी हो सकते हैं या इमाम से मुराद अपने पेशवा भी हो सकता है और किताब भी हो सकता है और नामा अमल। तो यहाँ पर खासतौर पर जो बात हो रही है आगे की उससे ये समझ रहे थे नामा अमल की बात है तो हर किसी को अपना कोई अपना नामा अमल लेकर आएगा और उसको पढ़ेगा इसको दाहिने हाथ में नामा अमल दिया गया क्या होगा वो खुश होगा अल्लाह ताला हमें अपने दाहिने हाथ में हमने नामा अमल नसीब फरमा और जो कोई है इस दुनिया में अंधा तो वो आखिर इतना भी अंधा होगा और सबसे ज्यादा रास्ते के एतबार से भटका हुआ बेशक खरीद था कि वो धोखा देते तुझको उस चीज के बारे में जो वही की हमने तेरी तरह ताकि तुम घर सको हम पर उसके अलावा और जब अलबत्ता बना लेते तुझको दोस्त और अगर ना होती ये हम साबित खत्म रखते तुझको अलबत्ता तक ही खरीद था कि तो झुक जाता उनकी तरफ चीज थोड़ा सा।
इस आयत में उस वक्त का जिक्र हो रहा है जब कुफारे मक्का में से जो मैया बिन खलअ था वो आप आकर कहने लगा कि हम अब भी क्या कहा, हम आपकी बात पर ईमान ले आएंगे, आप क्या करिए, आप थोड़ा सा हमारे बुतों को सिर्फ हाथ लगा दीजिए। तो आप का ऐसे बस बहुत करीब था कि वो मतलब वो ये क्या कह रहे हैं कि आप सिर्फ हाथ लगाइए हम आप पर ईमान लेंगे, तो वो खरीद था कि वो ये करें, अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह ताला ने उनको आपको आप को वही के जरिए रोक लिया। तब अलबत्ता हम चकाते तुझको दुगना जिंदगी में भी और दुगना मौत में, फिर ना तू पाता अपने लिए हमारे मुकाबले में कोई मददगार, और बेशक खरीद था कि अलबत्ता आजिज कर देते तुझको जमीन से ताकि हम निकाल दे तुझको उससे, और तब वो ना वो रहेंगे तेरे पीछे मगर थोड़ा सा। तरीका है जिनको तहकीर भेजा हमने तुझसे पहले अपने रसूलों में से, और ना तो पाएगा हमारे तरीके को बदलने वाला। कायम करो नमाज को सूरज के ढलने की ढलने से लेकर तरफ रात की सब तारीख की से, यहाँ पर नमाज के औकात बताए जा रहे हैं, और कुरान फजर का, बेशक कुरान फजर का है ए हाजिर किया जाने वाला, और रात में तपस तहज्जुद पढ़िए साथ उसके दिन ज्यादा है आपके लिए, उम्मीद है पहुंचाएगा आपको आपका रब मुकाम महमूद पर। कह दीजिए ऐ मेरे दाखिल कर मुझको दाखिल करने की जगह सच्चाई के साथ, और निकाल मुझको निकालने की जगह सच्चाई के साथ, और बना दे मेरे लिए अपने पास से खुद कुवत मददगार। और कह दीजिए आज आ गया हक और मिट गया बातिल, बेशक बातिल है जाया होने वाला, और हम नाजिल करते हैं कुरान में जो है शिफा और रहमत मोमिनों के लिए, ज्यादा करता है जालिमों को मगर खसारे में, और जब इनाम करते हैं इंसान को इराज बरतता है और दूर कर लेता है अपने अपने पहलुओं से, और जब पहुंचती है उसको कोई तकलीफ हो जाता है वो मायूस। कह दीजिए हर एक अमल कर रहा है अपने तरीके पर, बस रब तुम्हारा खूब जानता है उसको जो वो ज्यादा हिदायत याफ्ता है रास्ते के एतबार से। वो सवाल करते हैं आपसे रूह के बारे में, कह दीजिए रूह मेरे रब की तरफ से हुक्म से है और नहीं दिया गया हम इल्मे से थोड़ा, अलबत्ता तहकीक हम चाहते हैं, अलबत्ता हम जरूर ले जाते उस चीज को जो वही की हमने यानी कुरान आपकी तरफ, फिर हम ना तुम पाते अपने लिए साथ उसके हम पर कोई साथ साथ, मगर रहमत है तेरे रब की तरफ से बेशक फजल है उसका है आप पर बड़ा। कह दीजिए अलबत्ता अगर जमा हो जाए इंसान जिन इस बात करके ले आए मानिंद इस कुरान की ना ला सकेंगे इसकी तरह, और अगरचे हो उनसे उनमें से बास के लिए मददगार, और अलबत्ता तहकी फेर फेर कर लाए हैं हम इस लोगों के लिए इस कुरान में हर तरह की मिसालें, ना माना अक्सर लोगों ने मगर इनकार किया, और उन लोगों ने कहा हरगिज नहीं हम ईमान लाएंगे तेरे लिए यहाँ तक कि तू जारी कर हमारे लिए जमीन से एक चश्मा। अब यहाँ पे कुफार मक्का क्या करें, मतलब आप को अलग अलग मौजजात दिखाने की करने की ये कर रहे थे कि अगर कोई की मतलब पहले मौजजा करके दिखाओ, तो पहले कहा कि ये आप जमीन से चश्मा निकाल, और उन्होंने कहा हरगिज नहीं ईमान लाएंगे तेरे लिए यहाँ तक कि तू जारी कर हमारे लिए जमीन से एक चश्मे या हो तेरे लिए एक बाग खजूरों में से और अंगूर में से, फिर तू फाड़े नहरे उसके दरमियान फड़ना, या तू गिराए आसमान को जैसा कि तू दावा करता है हम पर टुकड़े करके, या तू ले आए अल्लाह ताला को और फरिश्तों को सामने, या हो तेरे लिए एक घर सोने का, या तू चढ़ जाए आसमान में और हरगिज ना हम ईमान लाएंगे तेरे चढ़ने को यहाँ तक कि तू उतार लाए हम पर एक किताब हम पढ़ ले उसको। कह दीजिए पाक है मेरा रब नहीं ये है कि मगर एक इंसान जो रसूल बनाकर भेजागा। तो देखिए जब तुम्हारा मकान है डिफरेंट डिफरेंट ये मौजूद है कि ये करके दिखाओ ये करके, तो अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहने के लिए बता दीजिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भेजा जाने का मकसद ये सब करना नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हीं की तरह एक इंसान है लेकिन फर्क ये कि वो अल्लाह के रसूल है, और नहीं रोका लोगों को वो ईमान ले जब आ गया उनके पास हिदायत में से, मगर कि हाँ उन्होंने कि क्या भेजा अल्लाह ने एक इंसान को रसूल बनाकर। कह दीजिए अगर होते फिर जमीन में फरिश्ते चलते फिरते इत्मीनान से, अलबत्ता नाजिल करते हम उन पर आसमान से एक फरिश्ता रसूल बनाकर। कह दीजिए काफी है अल्लाह ताला गवाह मेरे दरमियान और तुम्हारे दरमियान, बेशक वो है अब साथ अपने बंदों की खबर रखने वाला देखने वाला, और जिसको हिदायत दे अल्लाह ताला तो वही हिदायत या पाने वाला, और जिसको वो भटका दे तो हरगिज नहीं तुम पाओगे उनके लिए कोई मददगार उसके सिवा, और हम जमा करेंगे उनको कयामत के दिन उनके चेहरों पर अंधे और गूंगे और बहरे ठिकाना उनका जहन्नम होगा, जब कभी आहिस्ता होगी ज्यादा कर देंगे हम उसको भड़कने में, क्योंकि दुनिया में वो लोग क्या थे क्या बताते हक को नहीं देखे करे, तो इसलिए क्या करे हक को ना देखे ना सुने, तो इसलिए क्या करे अल्लाह ताला उनको कयामत के दिन भी ना हक बोले थे, तो इसलिए क्या करे अल्लाह ताला उनको कयामत के दिन क्या करे उनको अंधा बहरा और गूंगा बनाकर उठाएंगे। ठीक है ये है यहाँ तक निफ्स तक होगा आखिरी दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सुभानक अल्लाहुम्मा बिहमदिक नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुक वनतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
أن تدخلني ربي الجنة هذا قصى ما تمنى.